पता है मुझे बचपन से ही ना हॉरर मूवीज़ और हॉरर नाटक देखना ना बहुत ज़्यादा पसंद है। तो जब मैं छोटी थी ना तो मैं हमेशा डेली रात को ना फियर फाइल्स चला लेती थी। वो आता ही लेट था 11-12 बजे और मेरा भाई ना उस टाइम पे जग रहा होता था। अब वो उस टाइम पे बहुत छोटा था तो उसको बहुत ज़्यादा डर लगता था। डर तो मुझे भी लगता था लेकिन फिर भी ना ऐसा ब्लैंकेट में मुंडी घुसा के देख ही लेती थी क्योंकि मज़े आते थे मेरे को वो देखने में। तो मैंने उसको बचपन में इतना फियर फाइल्स दिखाया ना, बेचारा बड़ा होके भी डरता है और रात में बाहर नहीं जाता अकेले। वैसे अब तो बड़ा हो गया, अब तो डर कम हो ही गया है, लेकिन पहले बहुत ज़्यादा डरता था। वैसे आप कमेंट्स बताना कि आपको भी हॉरर मूवीज़ और नाटक पसंद है और फियर फाइल्स देखते थे क्या आप भी।